नमस्कार बच्चों, आज हम बात करने वाले हैं अम्लीय वर्षा के बारे में। आपका जो हमने पिछले लेसन में बात किया था, अम्ल क्षार के टेस्टों के बारे में बात किया था, वो क्या बिहेव करते हैं, ये चीजें के बारे में बात की थी हमने। हम बात करते हैं अम्लीय वर्षा के बारे में। आपने न्यूज वगैरह में सुना भी होगा कि अम्लीय वर्षा होती है। अब अम्लीय वर्षा होती क्या है, होता क्या है कि हम अर्थ पे जब हम काम करते हैं, हम कुछ ऐसी वायु बादल होते हैं, बादलों से वर्षा होती है। जब वर्षा के जल में अत्यधिक मात्रा में अम्ल मिल जाता है, कोई भी अम्लीय पदार्थ जो होते हैं, अम्लीय विलयन जो होते हैं वो मिल जाते हैं, उस टाइम होती है अम्लीय वर्षा। अब अम्लीय विलयन जो होते हैं वो होते कौन कौन से हैं वर्षा में, या कौन कौन से हो सकते हैं, इसके लिए जिसे हम बात करते हैं। अब हवा में हमें पता है कि हवा में क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड है हवा में, और उसके बाद में आपका नाइट्रोजन भी है, और उसके बाद में आपकी सल्फर वगैरह हो गई। तो आपकी कार्बन डाइऑक्साइड हो गई, आपकी सल्फर डाइऑक्साइड हो गई, नाइट्रोजन ऑक्साइड हो गई। ये क्या करती हैं, ये जब तीनों गैसेज आपका कार्बन, नाइट्रोजन, सल्फर, ये जब मिलती हैं आपकी किसमें, वर्षा के जल में मिलती हैं, तो ये बनाती हैं अम्ल, ये बनाती है कार्बोनिक अम्ल। तो होता है कि अम्लीय वर्षा होती है इन अम्लों के कारण, कार्बोनिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल। और ये जो है अम्ल बनते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन ऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड, इन गैसों के वर्षा के जल में मिलने के बाद, और ये अम्ल बनाने के कारण क्या होता है, आपकी अम्लीय वर्षा होती है। अम्लीय वर्षा जो होती है वो हमारे जंतुओं के लिए, पेड़ पौधों के लिए ऐतिहासिक धरोहरें हैं। आपने इसमें एक आप उदाहरण पढ़ सकते हैं, इसमें गूगल वगैरह पे सर्च कीजिए कि ताजमहल पे जो होता है कि उस पे अम्लीय वर्षा का क्या प्रभाव पड़ता है, आपको बहुत अच्छा एक आर्टिकल मिल जाएगा, तो उसे पढ़िए। और इन सब चीजों को उम्मीद है कि अभी आपको अम्लीय वर्षा क्यों होती है ये बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर कुछ समझ में नहीं आया हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए। थैंक यू।